वन, ठीक है, your revision test one which is going to be on the next Wednesday, that is on 1st of September. You will be having your three chapters, that is the living world, biological classification and kingdom plantae. Biological classification and kingdom plantae. So now we are going to revise the first chapter, that is the living world. ठीक है, सो नेक्स्ट वेडनेसडे तक आपके ये तीनों चैप्टर्स रिवाइज हो जाएंगे. इफ विल गेट टाइम इन बिटवीन ऑल्सो वी विल बी कंसिडरिंग सर्टन क्वेश्चन एज आई एम डूइंग इन द 12th क्लास. ठीक है, 12th क्लास में क्या है, आई एम रिवाइजिंग अ पर्टिकुलर टॉपिक, देन रिलेटेड टू दैट पर्टिकुलर टॉपिक और दैट पर्टिकुलर चैप्टर वी आर ऑल्सो कंसिडरिंग सर्टन ऑफ द क्वेश्चन. द क्वेश्चन ऑन फॉर दिस स्पेशली दैट इज टर्म वन. टर्म वन का एग्जाम जो आपका अभी भी हो रहा है, दैट इज इन योर सेप्टेम्बर, यू आर गेटिंग हाफ ऑफ द more than half of the syllabus, not full, hai na, but for that you will be only getting the MCQs. MCQs jo hain bache wo sare ke sare sirf MCQ question nahi hai, theek hai, kala ye question form mein nahi hai. Question jo aapka text based aana hai wo to hai hi. Along with it you will be also getting assertion reasons, along with it you will be also getting the case based questions. Theek hai, case based questions, ye teen cheeze to filhal confirmed hain ki aisi hi aani hai. ठीक है, यू विल बी गेटिंग केस बेस्ड क्वेश्चंस. वन केस इज गिवन एंड अलोंग विद इट फाइव क्वेश्चंस आर देयर इन द रिवीजन टेस्ट आल्सो. यू विल गेट टू सी दिस टाइप ऑफ द थिंग्स. ठीक है, रिलेटेड समथिंग अगर हमारे से फ्रेम हो पाते हैं इन चैप्टर्स में से, सो यू विल गेट द केस बेस्ड दिस टाइम, अदरवाइज इन द नेक्स्ट टाइम. रिविजन टेस्ट टू में मिल जाएगा, नहीं तो अभी भी मिल जाएगा. ठीक है, सो रिविजन टेस्ट वन में आपको ये हर तरह का क्वेश्चन जो है वो मिलेगा. यहाँ पे अब क्वेश्चन जो टेक्स्ट के हैं, यहाँ पे वेरिएशन फिर से आ सकती है बहुत सारे. You can simply get the true false question, simply a true false question, simply filling up the blanks. Blanks जो होती हैं वो भी आ सकती हैं. Blanks आपको दो blanks बना के दे दिए and correct answers नीचे लिखे हैं, उनमें से कौन सा fill up होगा, ऐसा question आ सकता है. Second, आपको simple जो question अभी तक आते रहे हैं आपके junior classes में MCQs वाले, वो वाले questions आ सकते हैं. या ना question पढ़ा, नीचे answer given है, उनमें से देख लेना. ठीक है, वैसा question आ सकता है. आपको match the column पे question आ सकते हैं, matchings में question आते हैं. मैचिंग्स में क्या है, आपको चार क्वेश्चन दे दिए और आठ ऑप्शंस दे दिए, यू हैव टू मैच सेवरल टाइम्स, इट इज लाइक वन टू वन मैचिंग. आगे क्या होता था, अगर चार हमारे पास लेट से ये इधर कॉलम ए है, सेकंड साइड हमारे पास चार आगे होता था, ज्यादा से ज्यादा कंफ्यूजन के लिए एक होता था जिसमें से एक लेफ्ट ओवर हो जाएगा. पर अब क्या हो सकता है, हो सकता है यहाँ पे आपके पास चार क्वेश्चन है फॉलोड आफ्टर बाय मेनी नंबर ऑफ द ऑप्शन. Here for one option you are having the multiple answers. ये matching भी हो सकती है. आपके answer option में कैसे आएगा, let's say जैसे ये है, अब one के साथ आपका E भी है, F भी है, ऐसा multiple matching. ठीक है, ऐसे ही आपको second के साथ आपका सिर्फ G है, third के साथ आपके पास आगे C है, D है, ऐसा कुछ है ना. So this is what, this is multiple matching. With one you are going with different answers, कोई भी answers लगा लो. With two you are going multiple answers, three के साथ एक, four के साथ एक, कुछ भी. So उस हिसाब से आपने ये figure out करना है. This is the complexity. This is actually what the complexity of the type of the questions. ठीक है, you will be getting mixed type of the questions. You will be getting the questions like easy ones also, but difficult one also, right? So we are trying to make your revision test in such a form that you people get to have a look on that what type of the questions you can get, how hard the questions can be, hai na. So in between jahan jahan mujhe lagega ki aapko kuch kuch saath mein question create hota hua, I'll be telling you in between also. And after completing the topic we will be also considering one day for the question discussions. Theek hai, I will be sharing the screen here and I'll be asking you certain questions, you'll be putting your answers, you'll be also answering me. ठीक है, so we'll do something regardingly, we'll see. ठीक है जी, but what I mean to say all this is I am going to revise the text for your revision test one, and along with me you people are also going to revise the same. This is not like कि मैं यहाँ पे पढ़ा रही हूँ और आपको बस वही revision मिल रहा है कि ठीक है जी हमने तो यही पढ़ लिया बस बहुत है, ऐसा नहीं. ठीक है, what I am going to revise is you will be also going to revise it at your homes. If I am revising half of the chapter in one day, you revise the full, and you be prepared with the other half also for the next day,
है ना, ताकि जब हम इसके क्वेश्चंस करेंगे, आप लोग की ऑलरेडी दो तीन बार रिवीजन हो चुकी है, एंड देन यू विल बी आंसरिंग मी, आई विल बी श्योरली क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, आई विल सी क्वेश्चंस हमें मिलते हैं नेट से वगैरह या बुक किसी से, देन श्योरली विल बी कमिंग टू द क्वेश्चंस आल्सो, ठीक है. सो कमिंग टू दिस, ऑल द क्वेश्चंस फॉर योर रिवीजन टेस्ट, फॉर योर टर्म वन, फॉर योर सेप्टेम्बर एग्जाम्स विल बी एमसीक्यू ओनली, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, ठीक है, नो सब्जेक्टिव आंसर. यू कैन ऑल्सो गेट द डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस. यहाँ इन तीनों चैप्टर्स में डायग्राम कोई नहीं है, इसमें है जो आपको फ्लो चार्ट बनाए हैं, हो सकता है वहाँ पे ब्लैंक्स आ जाएं फ्लो चार्ट में, है ना, तो डायग्राम्स यहाँ नहीं है, लेकिन डायग्राम्स जहाँ पे भी अवेलेबल होंगे जिस भी चैप्टर के, जैसे आपके मॉर्फोलॉजी में है फ्लावर्स प्रेजेंटेशन एस्टिवेशन, इन चीज़ों के डायग्राम्स हमने किए हैं, है ना, तो वहां पे आपको डायग्राम्स दिए जा सकते हैं, वहां से पूछा जा सकता है, आइडेंटिफाई द गिवन डायग्राम एंड मैच इट विद द गिवन नेम्स, व्हाट इज द कंडीशन शोन बाय द फ्लावर इन द पिक्चर, ऐसा भी पूछा जा सकता है. जैसे पिटूनिया में आपने किया है, देयर इज एपिपेटलस कंडीशन, वो भी पूछी जा सकती है, ठीक है, डिपेंड्स अपॉन, वी कैन टेक एनी इमेज फ्रॉम द इंटरनेट एंड वी कैन आस्क यू द क्वेश्चन रिगार्डिंग, ठीक है, क्लियर हुआ. सो यू शुड हैव द थॉरो नॉलेज, इट इज नॉट ओनली द कंटेंट नॉलेज, it is not only the rote learning, you should have the proper knowledge, proper knowledge means every concept should be clear in your minds, samajh gaye, theek hai ji, okay. So starting with the first chapter, that is the living world, in the living world sabse pehle we have considered certain of the characteristics, what makes the defining feature that for the living organisms, डिफाइनिंग फीचर्स क्या हैं जो डिफ्रेंशिएट करते हैं लिविंग्स को नॉन लिविंग से, तो हमने हर एक फीचर के लिए कॉन्ट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स प्रोवाइड करी, हमने ये प्रोवाइड किया कि क्या ये आगे सूट करते हैं या नहीं. किसी भी एक फीचर को डिफाइनिंग फीचर तब बोलेंगे हम जब इट इज हैविंग नो एक्सेप्शन इन द नॉन लिविंग, नो एक्सेप्शन इन द नॉन लिविंग, लेकिन हैविंग द ऑल द लिविंग्स सपोर्टिंग इट, समझ आई. डिफाइनिंग फीचर किसको कहेंगे, when all livings support it, this is a feature of all the livings, and there is no exception in the livings, exception na ho livings mein, dusra cheez non livings mein bhi koi organism isko exhibit na karta ho, non livings do not exhibit this feature, ye teen properties fulfill ho gayi to hum kahenge ki ye ek defining feature hai. For example, जैसे हमारे पास सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, फर्स्ट फीचर, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इज द फीचर, इट्स अ डिफाइनिंग फीचर फॉर सेपरेटिंग द लिविंग्स फ्रॉम द नॉन लिविंग्स. हाउ इट इज अ डिफाइनिंग फीचर, बिकॉज सबसे पहले ऑल लिविंग्स एग्जिबिट सेलुलर लेवल, यस, नो एक्सेप्शंस, ओके, आर देयर एनी नॉन लिविंग्स शोइंग दिस, नो, वी गॉट द आंसर्स फॉर ऑल थ्री क्वेश्चंस, सो यस, this is a defining feature, got it. Similarly we say metabolism is a defining feature. What is metabolism? That is building up and breaking down of the various components within the body, that is the metabolism, the process, the phenomena, biological phenomena, that is called as metabolism, otherwise the reactions are called as metabolic reactions. So metabolism, is it a defining feature? Do all the living organisms exhibit? Yes. Are there any exceptions which do not undergo the metabolism? No. So this is also, there is no exception. And non-livings do not exhibit this. Are there any non-livings showing the metabolism? No. So ye bhi sahi hai hamare liye. So yes, this is also the metabolism is a defining feature. Got it? Let's consider now about growth and development. For growth. Growth. Do all the living organism exhibit? Yes. Growth to hota hai. कोई भी फुल स्टॉप तो लग नहीं जाता किसी की ग्रोथ को, ठीक है. नो एक्सेप्शंस आर देयर, यस, एक्सेप्शंस तो नहीं है, ऐसा कोई ये लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं है जो ग्रो ही नहीं करेगा, है ना, ग्रो तो करेंगे, वो बात अलग है, कुछ थोड़ा ग्रो करेंगे, कुछ ज्यादा ग्रो करेंगे, लेकिन करेंगे. सो दैट इज नो एक्सेप्शंस. आर देयर एनी नॉन लिविंग्स, द नॉन लिविंग्स दे डू नॉट एग्जिबिट दिस फीचर, इज इट अ फीचर? नो, द नॉन लिविंग्स ऑल्सो शोज द ग्रोथ एज देयर इज, ये कांटा हो गया, सो देयर इज increase in the number of components, increase in the size, increase in the, sorry, increase of
साइज हो सकता है, इंक्रीज ऑफ नंबर हो सकता है. तो इन चीजों की वजह से ग्रोथ इज एग्जिबिटेड बाय द नॉन लिविंग्स. थ्री में से एक भी अगर गलत हो जाता है सो दिस इज नॉट अ डिफाइनिंग फीचर. गॉट इट राइट. एंड द लास्ट विच हमने और एक किया था दैट इज विच इज अ डिफाइनिंग फीचर दैट इज कॉन्शियसनेस दैट इज रिस्पॉन्डिंग टू द स्टिमुलर. रिस्पॉन्स टू स्टिमुलर. स्टिमुलाई जो है दैट वॉज नॉट कंसिडर एज डिफाइनिंग फीचर बट कॉन्शियसनेस वॉज. ठीक है. हाउ रिस्पॉन्स टू स्टिमुलर. ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म शोज दिस रिस्पॉन्स टू द स्टिमुलाई. प्लांट्स एनिमल्स सब लोग शो करते हैं. देन फर्दर आर देर एनी एक्सेप्शन इन द लिविंग दैट विच डू नॉट शो इट रिस्पॉन्स टू द स्टिमुलाई. यस. वॉट इज द एक्सेप्शन? कोमा पीपल है ना, यहाँ पैरालाइसिस है तो वहां पे क्या है दैट पर्टिकुलर पार्ट ऑफ योर बॉडी और द कोमा पीपल जहाँ पे ब्रेन इज इनएक्टिव है ना तो वहां पे दे आर नॉट गोइंग टू रिस्पॉन्ड टू द स्टिमुलाई. सो हेंस वी से रिस्पॉन्स टू स्टिमुलाई इज नॉट अ डिफाइनिंग फीचर बट अलॉन्ग विद दैट वी ऑल्सो स्टडीड द कॉन्शियसनेस. सो कॉन्शियसनेस के लिए क्या है? कॉन्शियसनेस मीन्स कोमा पीपल वर ऑल्सो कॉन्शियस ना, होते तो वो कॉन्शियस है. बोलते ना वो मूवीज में भी देखते हो आप कि वैसे इसको सुन सब रहा है लेकिन ये रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है ना. सो दैट इज रिस्पॉन्ड नहीं करना एक बात है लेकिन कॉमा में क्या है वो सुन सब रहा है, उसको मिल रहा है. ही इज कॉन्शियस, अंदर से कॉन्शियस है इसलिए उसको मिल रहा है सब कुछ. सो ऑल लिविंग आर कॉन्शियस, देर आर नो एक्सेप्शन एंड दे डू नॉट शो द कॉन्शियसनेस. सो येस दिस इज अ डिफाइनिंग फीचर अगेन. ठीक है. सो मेन क्या है आपको अब यहाँ पे एमसीक्यू पूछा जा सकता है. विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ डिफाइनिंग फीचर और नॉट अ डिफाइनिंग फीचर. सिंपल क्वेश्चन है ना, मैंने कहा ना अभी मिक्स क्वेश्चंस आएंगे, सिंपल भी आएंगे डिफिकल्ट भी आएंगे. सो सिंपल यहाँ पे क्या है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ डिफाइनिंग फीचर टू डिफ्रेंशिएट द लिविंग्स फ्रॉम द नॉन लिविंग्स और इज नॉट अ डिफाइनिंग फीचर. कुछ भी आ जाता है. आपने क्या करना है, आपने ये तीन चीजें माइंड में रखनी है और इसी तरह से फिल्टर करना है. अगर आपको लगता है तीनों में टिक आ रहा है तो यस इट इज अ डिफाइनिंग फीचर, इफ नॉट देन नो इट इज नॉट अ डिफाइनिंग फीचर. डोंट क्रैम राइट. यू कैन गेट टू हैव एनी अदर कैरेक्टरिस्टिक ऑल्सो, कोई भी और कैरेक्टरिस्टिक आ सकता है, कुछ भी कैरेक्टर बोल सकते हैं. जैसे मैंने ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ही बोला तो ग्रोथ का कंसिडर किया हुआ है आपकी बुक में, डेवलपमेंट का नहीं. तो डेवलपमेंट के लिए क्या कहेंगे आप, दैट इज अ डिफाइनिंग फीचर और नॉट? यस. हाउ? All livings show development. Development stop नहीं होती. कोई exception है livings की? नहीं. Non-living development करते हैं? नहीं. है ना? वो नहीं करते हैं. So yes, development is a defining feature. क्योंकि जो non-livings हैं, वो size में जरूर बढ़ेंगे, number में जरूर बढ़ेंगे, लेकिन वो अपनी functionality को नहीं बढ़ाते. है ना? अगर आज हमारे पास ये tables, desk हम लोगों ने care करके रखे हैं, तो हमारे पास सही है. अगर हम इनको थोड़ा सा भी ऊपर से उठा के नीचे मारेंगे तो ये आज भी उतनी जल्दी ही टूटेंगे जितनी 10 साल बाद टूटेंगे. है ना? तो ऐसा तो है नहीं है कि विद टाइम दे आर गोइंग टू बी मोर ड्यूरेबल. ऐसा पुराने जमाने की पुरानी चीजों में कहते थे पर आजकल में नहीं रहते. है ना? सो अब क्या है, दिस इज ऑल्सो डिफाइनिंग फीचर. सो डेवलपमेंट इज अ डिफाइनिंग फीचर. यू कैन गेट एनी ऑफ द फीचर्स यू हैव स्टडीड फॉर लॉन्ग. आप लोगों ने थर्ड स्टैंडर्ड से सबसे पहला टॉपिक मेरे ख्याल से आप यही पढ़ते हो, सेलुलर लेवल, लिविंग्स एंड नॉन लिविंग्स, इनके डिफरेंसेस, जब आप साइंस शुरू करते हो. है ना? ईवीएस से हटके साइंस पढ़ना शुरू करते हो तब से आप यही चीजें पढ़ते आते हो. और तब उसके बाद हमें पर ये नहीं पता होता कि ये डिफरेंस है कि नहीं. तब हम लिखते थे दे कैन ग्रो दे कैन नॉट ग्रो लिखते थे ना, पर अब हमें पता चल गया कि ये लिविंग्स का भी अपना फीचर नहीं है. दैट इज नॉट अ करेक्ट फीचर. येस दे कैन ग्रो, दे ग्रो, बट दैट इज नॉट अ प्रोमिनेंट फीचर फॉर देम. ठीक है. सो ये चीजें हैं. क्लियर? सो दिस वॉज द फर्स्ट टॉपिक. यू हैव अ रीडिंग ऑफ इट एंड देयर इज अ अप्रोक्सीमेटली 2 to 3 पेजेस ऑफ योर एनसीईआरटी कवरिंग दिस टॉपिक. So that is the defining features. If any of these is a feature, why or why not? Right? You can also get to have the question like the reason for this. You can have to, you can get the question like, "Hey, this is not considered as a defining feature because of the following reasons." Choose the correct reason. ठीक है, choose the correct reason. अब reasons आपको 4 दे रही हैं, उसमें से correct reason ढूंढ रहे हैं. This is not a defining feature. क्यों? क्योंकि response to stimuli में जैसे ये support नहीं करते अपने कोमा वाले person, है ना? तो हम यहाँ लिख सकते हैं देयर आर एक्सेप्शंस. सिंपल लिख रहे हैं देयर आर एक्सेप्शंस इन नॉन लिविंग्स, इन द लिविंग्स देयर आर ऑल लिविंग सपोर्टिंग देम.
ऐसे ऐसे रीजन हमने लिख दी, तो आपने उसे उसमें से आंसर ढूंढ लेने। समझ आया? सो दिस इज अप्रोक्सीमेटली 2 to 3 पेजेस ऑफ दिस डिफाइनिंग फीचर्स, यू गिव इट अ रीडिंग, राइट? क्लियर? सेकेंड आफ्टर दिस वी स्टार्टेड अबाउट द बायोडाइवर्सिटी। बायोडाइवर्सिटी इज वॉट? द वेरिएशन इन द लिविंग ऑर्गेनिजम्स, बायोडाइवर्सिटी। अब बायो में बच्चे एक और चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको स्प्लिट टर्म्स के मीनिंग्स पूछे जाते हैं, ठीक है? जैसे यही है बायोडाइवर्सिटी, है ना? सो इन द वर्ड बायोडाइवर्सिटी व्हाट डज बायो स्टैंड्स फॉर? इट स्टैंड्स फॉर लिविंग, है ना? स्प्लिट टर्म, जहां कहीं आप बायो में स्प्लिट टर्म्स आपको मिलेंगी, जैसे आने वाले चैप्टर्स में किंगडम एनिमेलिया में आइसोगैमस, एन आइसोगैमस, ओगैमस, है ना? तो वहां मैंने पूछा कि इन द टर्म ओगैमस व्हाट डज डबल ओ स्टैंड्स फॉर? ओ स्टैंड्स फॉर, इट स्टैंड्स फॉर द रिप्रेजेंटिंग द फीमेल वर्ड, दैट इज यूज फॉर द फीमेल, रिप्रेजेंटिंग द फीमेल गैमेट, ठीक है? तो ये उसका एक फीचर था जिसकी वजह से हमने वहां पे डबल ओ यूज किया, ओ गैमस मीन्स गैमेट, है ना? सो कुछ भी ऐसा रिलेटेड विद दैट ये आपको आएगा। प्लस आपकी बुक में बच्चे इस चैप्टर से भी जो किंगडम प्लांट है, अब मैं जो बोलूंगी ना ये सारे चैप्टर्स में कहीं ना कहीं से जो भी निकल के आ रहा है ना माइंड में वो सुनते रहना, ठीक है? ये नहीं कहना कि ये चैप्टर का था नहीं, बीच में बात शुरू हो जाती है कुछ भी। सो किंगडम प्लांट में देर आर सर्टन ऑफ द डायग्राम्स ऑल्सो, नॉट द डायग्राम्स बट द पिक्चर्स, फोटोज, है ना? यू कैन गेट दोज फोटोज फॉर आइडेंटिफिकेशन, यू कैन गेट दोज फोटोज फॉर आइडेंटिफिकेशन, आइडेंटिफाई द गिवन ऑर्गेनिज्म एंड टू विच ग्रुप इट बिलोंग्स, ऐसा आ सकता है वहां से। तो बुक का मतलब आपने एक एक कोना, एक एक उसका कॉर्नर, एक एक फोटो, एक एक वर्ड उसका जो है वो अच्छे से पढ़ देना, तभी आपके मार्क्स इसमें फुल आएंगे, ठीक है? आइडेंटिफिकेशन फ्रॉम द किंगडम प्लांटे विल डेफिनेटली बी देयर, राइट? ओके, कमिंग टू दिस बायोडाइवर्सिटी। अच्छा, वहां पे लेबलिंग भी की हुई है, अगर आप देखोगे ना किसी किसी में लेबल किया हुआ हो सकता है, आपको एक आइडेंटिफाई का क्वेश्चन आ गया और साथ ही वहां पे लिख के आ गया कि लेबल बताओ क्या क्या है इसके, केस बेस्ड क्वेश्चन बना रहे, है ना? कि ये सारी स्पीशीज मिली हमें किसी पॉन्ड के किनारे या पॉन्ड में, और ये स्पीशीज को आइडेंटिफाई करो, किस ग्रुप को बिलोंग करती हैं, क्या उसके नाम है, वगैरह वगैरह, हो गए ना 4-5 क्वेश्चंस उसके साथ साथ, ठीक है? सो यू कैन गेट टू हैव एनी काइंड ऑफ द क्वेश्चन लाइक दिस आल्सो, राइट? सो कमिंग टू बैक टू दिस अगेन, बायोडाइवर्सिटी, स्प्लिट टर्म्स के मीनिंग जरूर याद करने हैं। बायोडाइवर्सिटी कंसेप्ट वॉज टू बेसिकली बी अवेयर अबाउट द लिविंग ऑर्गेनिजम्स, द वराइटीज ऑफ द लिविंग ऑर्गेनिजम्स। इफ यू टॉक अबाउट द अप्रोक्सीमेट नंबर ऑफ द लिविंग ऑर्गेनिजम्स, it is approximately 4.5 to 5 millions of the animal species, 4.5 to 5 millions of the animal species and 2.5 to 3 millions of the plant species, right? So studying those is, that is called as a biodiversity, is actually the field that which is dealing with all the diversification of the livings, and to study it there is another field, to study this whole biodiversity there is a field called as taxonomy. So we'll be starting with this taxonomy tomorrow, right? Anybody having any question?